हेलो फ्रेंड, ये एलईडी आपकी 32 इंच की है और मैं आपके सामने इसमें ऑडियो वीडियो रील लगा रहा हूँ। ऑडियो वीडियो रील लगाते ही इसके अंदर से आवाज़ आ रही है। इसके अंदर की बैकलाइट ख़राब है। हम आपके सामने खोलेंगे, इसके अंदर लगाएंगे और फिट करेंगे आपके सामने। ज़्यादा प्रयास हमारा यही होता है, जब भी हमारी कोई वीडियो हम डालते हैं, जब उसका प्रॉपर फॉल्ट निकल जाता है, जब हम आपके सामने डालते हैं। और वीडियो को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, वीडियो के एंड तक बने रहना है। और भी अच्छा लगे तो शेयर करना है और बेल को भी बजा देना है, जिससे कि आपको जल्दी से जल्दी वीडियो देखने को मिल जाए। इसमें हम सबसे पहले इसके सारे नटों को खोल लेंगे और नटों को खोलने के बाद और आपके सामने इसका हम फॉल्ट निकाल के दिखाएंगे। इस वीडियो को बनाने का उद्देश्य ये था हमारा, हमने बैकलाइट की कोई वीडियो आपके सामने अभी तक नहीं डाली है, इसलिए हमने पहली वीडियो आपके सामने डाली है। और इसमें क्या था कि जो ये नीली वाली टेप लगी हुई है, इस वाली नीली वाली टेप को काफ़ी टाइम लग जाता है हटाने में, इसलिए हमने इसमें पेचकस का इस्तेमाल किया। तो अब मैंने आपके सामने हटा लिया ये। और इसके हम खाली ऊपर ऊपर के पेच खोलेंगे। बहुत से मॉडलों में तो क्या होता है, कार्ड के भी खुलते हैं और तुम्हारे पीछे वाले बैक के भी खुलते हैं, सारे खुलते हैं और सामने से भी खुलते हैं। खाली हमने क्या करा है कि इसका कार्ड हमने खोला नहीं है। और कार्ड जब हमने नहीं खोला है तो खाली हमने इसका पीछे का जहाँ स्पीकर लगे रहते हैं, बैक कवर खोला है। बैक कवर खोलने के बाद जहाँ पैनल लगा हुआ है उसके नीचे 4 पेच लगे हुए हैं। उन 4 पेचों को मैं आपके सामने खोल रहा हूँ। और 4 पेचों को खोलने के बाद इसके सामने जो बॉर्डर लगा हुआ है, उस बॉर्डर के सारे पेचों को हम खोलेंगे। और खोलने के बाद हम इसके अंदर की बैकलाइट चेंज करेंगे और फिर दोबारा हम इसको फिट करेंगे। और फिट करने के बाद हम आपके सामने वैसे चला के दिखाएंगे। और ये आपकी असम्बल वाली 32 इंची एलईडी होती है और आपको हिसाब से खोलनी है। बहुत से क्या करते हैं कि इसको अलाइनर से खोलते हैं और अलाइनर से खोलते ही जो इसका पैनल होता है वो क्रैक हो जाता है। आपको इसमें क्या करना है, इसमें आपको जब आप इसे खोलोगे तो जो इसके नीचे का ऊपर का जो ये कवर होता है, फ्रेम, आजकल तो ये तो फ्रेम आ रहा है और अब जो बिल्कुल नए लेटेस्ट आ रहा है मॉडल, वो फ्रेमलेस आता है। फ्रेमलेस में क्या होता है, खाली नीचे टेप लगी रहती है, उसके ऊपर पैनल रख दीजिए और उसके ऊपर से फिर वाइट टेप लगा दीजिए। अब हमने इसका फ्रेम इस तरीके से खोलना है, आपको मैं बता देता हूँ कि आपके पास कोई चक्कू हो या फिर अलाइनर भी हो, तो बिल्कुल जहाँ इसका किनारा है उस किनारे पे लगाना है। किनारे पे जैसे आप लगाओगे तो उससे ही आपका वो जो फ्रेम है बिल्कुल आसानी से निकल जाएगा। इस तरीके से निकालना है, यही मैं आपको बताना चाहता हूँ। और वीडियो को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है। अब इसमें क्या करना है, जब हमने इसे फ्रेम खोल लिया है तो इसके चारों जो बॉर्डर है उसके बिल्कुल किनारे पे बिल्कुल छोटे छोटे पेच लगे हुए हैं, इनका भी आपको ध्यान रखना है। उनके पेचों को भी अब आपके सामने खोल लेंगे। जब हम खोल लेंगे उसके बाद फिर इसके अंदर के पेच खोलने हैं लाइटों के लिए। तो एक राउंड से फिगर की बात में मैं बता देता हूँ, अगर आप एलईडी में अगर कोई बैकलाइट खूब खोलते हो या डालते हो, कोई भी ऐसा नहीं है कि आपको पेच ना खोलना पड़े। 100% सारे पेच खोलने पड़ते हैं। खाली कार्ड का कोई एक आध पेच जो लगा होता है वो नहीं खोलना होता, बाकी अन्यथा सारे पेच खुल जाते हैं। आपके बॉर्डर के खुल जाते हैं, बैकलाइट के अंदर के खुल जाते हैं और पैनल पे जो पैनल के बॉर्डर पे लगे रहते हैं वो भी खुल जाते हैं। अब मैंने आपके सामने इसको खोल लिया है। खोलने के बाद ये आपकी लाइटें निकली हैं इसके अंदर और इसके अंदर 6 लाइट का पेयर है इसके अंदर। अब मैं आपके सामने इसको चेक कर रहा हूँ मैं, और चेक करने के बाद मैं आपको बताऊँगा कितने वोल्ट की हैं ये। तो जो बैकलाइट आप बदलोगे, 6 लाइट का जो मैं आपसे पेयर कह गया, ऐसे होता है कि जब आप इसे खोलोगे तो इसके अंदर किसी के अंदर तो 2 लाइटें लगी होती हैं, किसी के अंदर 3 लाइट लगी होती हैं। उन लाइटों में भी क्या होता है, कोई 3 वोल्ट की होती है, कोई 6 वोल्ट की होती है। तो इसके अंदर जो लगी हैं ये 3 वोल्ट की हैं आपकी। और बहुत से तो क्या करते हैं, जैसे मान चलो इसके अंदर एक लाइट ख़राब है तो खाली एक लाइट ही डाल देंगे। हम ऐसे करते नहीं हैं। हम अगर इसके अंदर एक लाइट का एक बल्ब भी ख़राब है तो हम सारी लाइटों को ही बदल देंगे।
अगर आप किसी कारण अगर एक लाइट को आप बदल दोगे तो 2-4 दिन चलेगी, फिर उसके बाद क्या होगा, आपकी फिर ख़राब हो जाएंगी। तो मैं भाइयों से यही कहूँगा कि अगर जब भी कभी आप लाइट बदलें तो जितने भी पेयर हैं आपके सारे बदलें। अब इसमें ये 3 बोल्ट 6 बल्ब की लगी हुई हैं, तो इसकी जो वोल्टेज जाएगी वो 54-55 वोल्ट तक जाएगी। 6 × 18, 18 × 54 इस हिसाब से नापी जाती हैं ये। 6 बल्ब लगे हुए हैं, 3 बल्ब का है, तो 6 × 18, 18 × 54 वोल्ट आपकी इन्वर्टर पे आएगी इस तरीके से। अब मैंने आपके हिसाब से निकाल लिए हैं ये, और निकालने के बाद में हम आपके सामने दूसरी बैकलाइट लगाएंगे जो मैंने आपको दिखाई थी। उसको लगाने के बाद हम इसमें फिट करेंगे और इसकी सीरीज़ बनाएंगे। सीरीज़ के बारे में हम आपसे बताएंगे। इसमें क्या होता है कि बहुत से आदमी क्या करते हैं, जो इसके जो जेन्युइन जैक होते हैं उन्हीं को फंसा देते हैं। उनको फंसाने के बाद चलाते हैं तो वो चलती नहीं है। तो फिर आपको क्या करना है, हमने ये छेद करके तार निकाल लिया है। आप इसमें क्या करना है, आप ये जो 3 लाइट का पेयर है तो इस तरीके से भी लगा सकते हैं। जो सबसे पहली लाइट है उसका नेगेटिव हो गया काले कलर का तार, और दूसरी जो थर्ड वाली लाइट है उसका पॉजिटिव हो गया। तो फिर क्या करना है आपको, जो फर्स्ट लाइट का है उसका पॉजिटिव, दूसरी लाइट का नेगेटिव, और ऐसे ही दूसरी लाइट में से पॉजिटिव फिर नेगेटिव, इस तरीके से आप लगा सकते हैं। अगर आपको दूसरी तरीके से लगानी है, किसी कारण आपको ऐसे समझ में नहीं आती है, तो आपको क्या करना है, जो 2 तार आए हैं वो सबसे पहले आप पॉजिटिव नेगेटिव पे लगा दीजिए। लगाने के बाद इसका पॉजिटिव, इसका नेगेटिव, इसका फिर पॉजिटिव फिर नेगेटिव। फिर आपको क्या करना पड़ेगा, एक तार जो लास्ट में उठा के वहीं पे ले जाना पड़ेगा। इस तरीके से इसकी सीरीज़ बनेगी। और 2 तार में क्या होता है, 2 तार वाली जो लाइट होती है उसमें भी ऐसी सीरीज़ बनती है। उसका पॉजिटिव, उसका नेगेटिव, और पहले पॉजिटिव नेगेटिव और फिर उसका पॉजिटिव फिर नेगेटिव, इस तरीके से आपकी सीरीज़ बन जाएगी। तो आप इस तरीके से लाइट बदल देते हैं, और सारी ही लाइटें आप चेंज करें। अगर सारी लाइटें नहीं चेंज करोगे तो फिर आपको प्रॉब्लम आएगी। फिर अब आपको क्या करना, उसमें प्रॉब्लम क्या आएगी कि 2-4-10 दिन चलेगी। 2-4-10 दिन चलने के बाद फिर दोबारा आपकी लाइटें ख़राब हो जाएगी। ये वाला काम आप ना करें, जो मैं आपको बता रहा हूँ वो करें। अब मैंने आपके सामने इसकी सीरीज़ बनाना चालू कर दिया है, और सीरीज़ बनाने के बाद ऐसा होता है, इसमें 2 तरीके की टेप आती हैं। तो पहली तो क्या होता है कि जो इसमें लाइट लगी हुई थी उनके नीचे टेप लगी हुई थी, उस टेप की थोड़ी सी गम थी, इसलिए हमने वो वाली टेप इसमें लगाई नहीं। वो से क्या करते हैं, एक नीले कलर की टेप आती है जो एलईडी की बिल्कुल साइज़ की होती है, उस वाली टेप को आप इसमें लगा सकते हैं। और उससे क्या होता है कि कई बार ऐसा होता है, अगर हम इसमें टेप नहीं लगाते, खाली पेच कस देते तो बहुत अच्छी बात है। अगर किसी कारण आप पेच नहीं करते तो टेप लगा देते हैं, तो बहुत आदमी बहुत ना के बराबर टेप लगाते हैं। इसलिए मैं यही कहूँगा, जितनी टेप लग जाए आप उतनी टेप लगाएं। इतना भी नहीं है कि पूरी टेप आप इसमें लगा दें। तो पहले आप नीली वाली टेप लगा दें, आप इसमें नीचे नीचे नीली वाली टेप लगाने के बाद क्या करें कि आप जो आपके पास चौड़ी वाली टेप हो, चौड़ी वाली टेप मैं आपके सामने मारूंगा, इस तरीके से आप इसमें लगा सकते हैं। और वीडियो को लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, वीडियो के एंड तक बने रहना है, और भी अच्छा लगे तो शेयर करना है, बेल को भी बजा देना है, जिससे कि आपको वीडियो जल्दी जल्दी मिल जाए। अब मैंने आपके सामने इसके कनेक्शन कर दिए हैं, इस तरीके से आपको कनेक्शन करने हैं। और मैं अब आपके सामने इसमें टेप लगाऊंगा, और ये आपकी 32 इंची होती है, दिल्ली की असम्बल वाली होती है। और अब आपके सामने देखिए, मैं इसको कार्ड से ऑन करके चलाइए, आपके सामने फर्स्ट क्लास चल गई है। अगर सीरीज़ सही होगी तो बिल्कुल 100% चल जाएगी। अगर आपकी सीरीज़ सही नहीं होगी तो आपकी ऑन ही नहीं होगी। यही वाला काम मैंने आपको पहले बताया। लाइटें जैसे आप खोलोगे, इसके अंदर 3 वोल्ट की या 6 वोल्ट की निकलेंगी। 3 वोल्ट की लगाओगे तो आपकी 54 वोल्ट बनेगी, 3-3 वोल्ट की। अगर 6 वोल्ट की लगाओगे तो फिर आपकी ज़्यादा वोल्ट चले जाएंगे। तो आपको पहले मीटर से चेक कर लेनी है 3 वोल्ट है 6 वोल्ट है। अब मैंने आपके सामने ये लगा दी है। इस तरीके से चौड़ी टेप के आपको कनेक्शन करके टेप लगा दें, जिससे कि
तार जल्दी छूटे ना। और एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, ये कई बार हमारे संग भी हो जाता है, हो सकता है आपके संग भी हो गया हो। जैसे कभी आप जब भी कभी लाइट बल दें तो जो लाइटों के प्रिंट होते हैं उसको आप अच्छी तरह से चाकू से या कोई आपके पास सैंडिकल ब्लेड हो या कोई भी ब्लेड हो, आपसे उससे रगड़ लें और उसके ऊपर पेस्ट लगाएं। उसके ऊपर शोल्डर ज़रूर लगाएं। आप जैसे ही शोल्डर लगाओगे तो उससे आपका मजबूत प्रिंट हो जाएगा। कई बार ऐसा होता है कि हमें सोचते हैं कि हमने प्रिंट लगा दिया और सही है, तो कई बार उस कंडीशन में हमको खोलना पड़ जाता है पैनल। वो काम आप ना करें। उसमें क्या करें, हल्का सा खुरच दें, उससे जो कार्बन है वो हट जाएगा। हटने के बाद उसके ऊपर पेस्ट लगाएं। पेस्ट लगाने के बाद उसमें शोल्डर लगाएं। जैसे आप उसमें शोल्डर लगाओगे वो आपका तार बिल्कुल मजबूत हो जाएगा। यही वाला काम आप करें। अब मैंने आपके सामने लाइटें लगा दी हैं निकाल के, और आपके सामने सीरीज भी सही बन गई है, चल गई है आपके सामने। अब मैं आपके सामने इसको फिट कर रहा हूँ। अब आपके सामने फ्रेम को भी मैं फिट कर रहा हूँ। और फ्रेम को फिट करने के बाद आपको क्या करना है, इसके जो हमने पेज खोले थे वो सारे पेज वहाँ लगाने हैं जहाँ से हमने खोले थे। और आपके सामने में बिल्कुल ये आपको इस तरीके से काम करना है। जो आपका काउंटर है वो काफ़ी हद तक बड़ा होना चाहिए। छोटे काउंटर पे आपको दिक्कत आ जाएगी। और पैनल को रखने की आपकी सुविधा होनी चाहिए। और दो तरीके के पैनल होते हैं, एक कॉफ वाले पैनल होते हैं, साइड कॉफ वाले, और एक प्लेन वाले होते हैं। और जो साइड कॉफ के होते हैं कि बहुत से आदमी तो ये सोचते हैं कि भाई मैं जो ये कान लगे हुए हैं इससे पकड़ के उठा लूँ। उससे पकड़ के नहीं उठानी है, वो आपके हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल का काम करती हैं। वो ये साइड वाली कॉपे तो कई बार लंबी लाइनें दिखाती हैं और वो वाली साइडें दिखाती हैं। और जो आजकल पैनल आ रहे हैं उनमें तो ये साइड कान आते ही नहीं हैं। और साइड कानों में अगर लाइनें बन जाती हैं तो उसको हटाने के लिए लेज़र का इस्तेमाल करना पड़ता है, लेज़र वाली मशीन पे। लेकिन वो काम आपको जब कराना है जब आप कभी गलती कर दें, वो गलती जो मैं आपको बता रहा हूँ वो ना करें। साइड वाले कानों से आप उनको बिल्कुल भी ना उठाएं। और जैसे आप पहले से उठाते हुए आ रहे हैं ऐसे उठाएं। एक चीज़ और बता देता हूँ, जैसे आप पैनल आपके सामने जैसे रखा है, और कई बार जैसे पैनल हम उठाते हैं तो छूटता नहीं है, उसके नीचे भी कई बार टेप लगी रहती है। उस टेप को निकाल के पैनल को निकालने के लिए क्या करना है आपको, जो ये पेपर वाली सीट होती है, इस वाली पेपर वाली सीट से आप बिल्कुल आसानी से उसके अंदर पेपर को घुसाएं और बिल्कुल आसानी से निकाल लें। अगर आप तुम वैसे ही निकालोगे तो कई बार टूटने का डर रहेगा। आजकल जो पैनल आ रहे हैं फ्रेमलेस वाले, उनमें पैनल इस तरीके से ही टूटता है। तो मैं यही कहूँगा, आप अपने हिसाब से जैसे काम कर रहे हैं बिल्कुल हिसाब से काम करें और पैनल को हिसाब से ही रखें और कोई छेड़े ना, साइड वाली कानों से उठाएं नहीं। अब मैंने आपके सामने इसको फिट कर दिया है, और फिट करने के बाद मैंने आपके सामने इसमें LVDS भी लगा दी है। अब LVDS लगाने के बाद मैं जो पेच भी मैंने आपके सामने कसना चालू कर दिया है। अब मैं आपके सामने ये इंडिकेटर देख रहे हो, इसको ऑन कर रहा हूँ मैं। ऑन करने के बाद अब ये देखिए कि चल गया आपकी फ़र्स्ट क्लास। जब मैंने सबसे पहले आपके सामने लगाई थी, खाली उसमें आवाज़ आ रही थी, लेकिन आवाज़ मेरी उस दौरान उसमें गाने चल रहे थे। मैं कॉपीराइट की वजह से मैंने आपको वो गाने नहीं सुनाए थे। नहीं तो पहले मेरा यही उद्देश्य था कि मैं आपको सुनाऊं, फिर मैंने आपके सामने इसलिए नहीं सुनाई, मैंने वो आवाज़ बंद कर दी उसकी। अब आपके सामने मैंने बिल्कुल ओके कर दी है। अब मैं आपको लास्ट में इसमें बता दूं मैंने क्या काम किया है। सबसे पहले जब हमने ऑडियो वीडियो लगाई थी आवाज़ आ रही थी, उसके बाद हमने इसको खोला। खोलने के बाद इसके अंदर 3 वोल्ट की और 6 वोल्ट की लाइट होती हैं, वो हमने इसमें चेंज करी। फिर सीरीज़ बनानी है आपको, उसका पॉजिटिव नेगेटिव इस तरीके से 2 लाइट का है तो पॉजिटिव नेगेटिव, और एक पॉजिटिव नेगेटिव, और 3 वाली हैं तो सबसे पहला पॉजिटिव फिर लास्ट में नेगेटिव, और जो लाइटों में बीच में उनमें पॉजिटिव नेगेटिव देख के लगाना है। और उसके बाद इसको फिट कर देना है। और फिट करने का ध्यान रखना है आपको, पैनल आप छुटाएँ तो किसी पेपर वगैरह छुटाएँ, नहीं तो पैनल आपका टूट जाएगा। और ये 32 इंची दिल्ली की असम्बल वाली होती हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, वीडियो के एंड तक बने रहना है।
सेट ओके है और बेल को बजा देना है जिससे वीडियो आपको जल्दी मिल जाए। सेट ओके।